हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल यानी टेक टिप्स पर। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि डेल कंपनी का आप कीबोर्ड लेना चाहते हैं या किसी भी कंपनी का लेना चाहते हैं तो मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि डेल का मल्टीमीडिया कीबोर्ड KB216 ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। और इसमें सबसे मेन चीज़ है क्या, इसमें 3 इयर्स का वारंटी आपको मिलेगा। तो मैं इसको अनबॉक्स करके आप लोग को दिखाऊंगा कि कैसा है डेल का KB216 मॉडल। तो फ्रेंड, वीडियो के अंत तक बने रहें। तो आपको मैं अनबॉक्स करके दिखाऊंगा KB216 मॉडल डेल का मल्टीमीडिया कीबोर्ड। तो फ्रेंड, ये काफ़ी सुंदर है, देखने में भी बहुत बढ़िया है, स्टैंडर्ड आपका कीपैड है। तो फ्रेंड, वीडियो के अंत तक बने रहें। चलिए मैं उसको अनबॉक्स करता हूँ। तो ये है फ्रेंड मॉडल KB216 डेल कंपनी का और 3 इयर्स का वारंटी है इसमें फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, आपको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। तो मैं अनबॉक्स कर रहा हूँ फ्रेंड, आप देखिए। इसका पैकिंग भी फ्रेंड बहुत अच्छा से किया हुआ है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है माउस का, कीबोर्ड का। देखने में फ्रेंड काफ़ी बढ़िया है, लुक बहुत अच्छा है। तो फ्रेंड, आप देख पा रहे हैं ये डेल कंपनी का कीबोर्ड है फ्रेंड, मल्टीमीडिया कीबोर्ड। और इसका बैक साइड आप देख लें, ये है स्टैंड। और इसका लुक भी फ्रेंड बहुत बढ़िया है। USB कीबोर्ड है फ्रेंड। ये आपको कोई भी वर्क करने के लिए बहुत अच्छा लगेगा। फ्रेंड, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्त के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड, इसका प्राइस है आपका फ्रेंड 499 रुपीज़, मतलब 499 रुपये इसका प्राइस है फ्रेंड। आप इसे फ्लिपकार्ट पर भी बाई कर सकते हैं। अगर आप कहीं शोरूम पर ले रहे हैं तो इसका आपको कुछ डिस्काउंट मिल सकता है। तो फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। आप लोग के लिए कैसा होगा आप लोग ले करके देख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है, मल्टीमीडिया कीबोर्ड डेल कंपनी का KB215 फ्रेंड। तो आप इसे फ्लिपकार्ट पर भी बाई कर सकते हैं और आप कहीं पे शोरूम पर भी जा कर के ले सकते हैं फ्रेंड।